हेलो फ्रेंड्स आज मुझे इतनी हिचकी क्यों चल रही है ऐसे? छोड़ो चलो। हेलो तो फ्रेंड्स आपको भी ऐसी प्रॉब्लम तो कभी हुई होगी। तो फ्रेंड्स इसलिए आपका स्वागत है हमारे चैनल ट्रिकी ब्रदर्स में। तो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए लाया हूं एक ऐसी न्यू ट्रिक जिससे कि फ्रेंड्स आपकी जो हिचकियां है वो सिर्फ और सिर्फ 5 सेकंड के अंदर बंद होने वाली है। जी हां फ्रेंड्स, सिर्फ और सिर्फ 5 सेकंड के अंदर। लेकिन फ्रेंड्स उससे पहले मैं आपको एक बात और बता दूं कि अगर आपको नॉर्मल हिचकी चल रही है तो आप उसे पानी पीकर भी बंद कर सकते हैं। जी हां फ्रेंड्स, आप उसे पानी पीकर बंद कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स अगर पानी पीने के बाद भी अगर आपकी हिचकियां बंद नहीं हो रही तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो का एंड तक जरूर देखें, क्योंकि फ्रेंड्स ये जो वीडियो है ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाली है। क्योंकि फ्रेंड्स इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये ट्रिक बताने वाला हूं कि आप 5 सेकंड के अंदर अपनी हिचकियों को कैसे बंद कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आइए जानते हैं आज की हमारी वो ट्रिक। लेकिन फ्रेंड्स उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल ट्रिकी ब्रदर्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी ये वीडियो। तो फ्रेंड्स आज की हमारी ये जो ट्रिक है ये बहुत ही ज्यादा सिंपल है। जी हां फ्रेंड्स, ये जो ट्रिक है ये बहुत ही ज्यादा सिंपल है। तो फ्रेंड्स आपको इस ट्रिक के अंदर एक गहरी सांस लेनी होगी कुछ इस तरह से, और इसे आपको 10 से 15 सेकंड के लिए रोक करके रखना होगा।